अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे हाइपरएक्स का गेमिंग हेडसेट को। इसका जो कलर है वो ब्लैक कलर है और इसका जो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे, साथ साथ टेस्टिंग भी करेंगे। जो इसकी साउंड क्वालिटी है, बेस क्वालिटी है और जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी चेक करेंगे, वायर क्वालिटी को भी चेक करेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा इसे लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर तो ये आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मेरा नाम है मोहम्मद रज़ा और आपका वेलकम हो गया टेक बॉस टीवी में। ओके दोस्तों, तो फ्रंट पे बॉक्स के मिल जाता है यहाँ पर सबसे पहले हाइपरएक्स क्लाउड स्टिंगर कोर गेमिंग हेडसेट का नेम मिल जाता है। सेकंड पे यहाँ पर जो हेडफोन का डिज़ाइन है वो मिल जाता है और यहाँ पर हाइपरएक्स का लोगो मिल जाता है। और इस साइड पे PS4, PC, Xbox One, मैक, मोबाइल और नाइटेंडो स्विच के लिए ये कंपेटेबल है। तो इस साइड पे दोस्तों यहाँ पर डिज़ाइन सिर्फ मिल रहा है, ठीक है, हेडफोन का और लोगो मिल रहा है और वेबसाइट का लिंक मिल रहा है। इस साइड पे यहाँ पर दोस्तों इन्होंने बताया हुआ है इंग्लिश में और हर लैंग्वेज में थोड़ा थोड़ा बताया हुआ है। ये मैं आपको बता देता हूँ। एडजस्टेबल जो स्टील स्लाइडर है इसके अंदर जो है ना स्टील का स्लाइडर दिया हुआ है, ठीक है, एडजस्टमेंट करने के लिए। और यहाँ पर ऑडियो कंट्रोल मिल रहा है। इनलाइन के अंदर जो ये तार होती है ना, तार, ये वायर मिलेगी। इसके अंदर ना ऑडियो कंट्रोलर है, मतलब कि आप अगर तो जो बोलने वाला होता है माइक होता है, ठीक है, उसको आप यूज़ करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं यूज़ करना चाहते तो आप उसको ऑफ भी कर सकते हैं। और यहाँ पर नॉइज़ कैंसिलेशन माइक्रोफोन मिल रहा है जो कि ये है। और इस साइड पे इन्होंने कुछ बताया हुआ कि ये इन कंपेटेबल के लिए ठीक हो गया दोस्तों। और चलो फिर इसको अनबॉक्स करते हैं। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर एक कन्वर्टर मिल रहा है, ठीक है, मतलब कि अगर तो आपके जो पीसी या फिर लैपटॉप हो गया या फिर मोबाइल हो गया उसके लिए वायर कम पड़ रही है, ठीक है, ये हेडफोन की वायर कम पड़ रही है तो आप इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली ये तो पीसी के लिए दिया हुआ है या फिर लैपटॉप के लिए दिया हुआ है। यहाँ पर ये दो जो पोर्ट है माइक्रोफोन और हेडफोन की जो साउंड की होती है, आप ये पीसी में कनेक्ट करेंगे और यहाँ पर हेडफोन के साथ ये कनेक्ट कर देंगे तो जो तार है वो बड़ी हो जाएगी। ठीक हो गया दोस्तों, इसको हम साइड पे रखते हैं। ओके, तो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि जो कि ये हेडफोन की जो क्वालिटी है ना वो तो मुझे सही लग रही है, ठीक है, मैट फिनिश में आता है ये। और ये जो है ओके, तो ये भी काफ़ी अच्छा माइक है, टूटने वाला माइक नहीं है। इसकी तो माइक टेस्टिंग भी करेंगे साथ में, ठीक है दोस्तों। तो अभी तो इसको साइड पे ही कर देते हैं ऊपर। और हम यहाँ पर जो एयर कप्स हैं वो देख लेते हैं। जो एयर कप्स हैं ना दोस्तों वो मुझे थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं लग रहा है क्योंकि इसके अंदर जो कान है ना, कान हमारे फंस जाएंगे, मतलब कि जो हमारे कान है ना वो दब जाएंगे, इसके अंदर कंफर्टेबल नहीं होंगे, मुझे इस तरह लग रहा है। मैं पहन के बताऊंगा आपको कि ये कान इसके अंदर कंफर्टेबल हैं या नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है। ओके, तो फोम जो है ना, इसका फोम अच्छा है, ठीक है, नो डाउट फोम काफ़ी अच्छा दिया हुआ है इन्होंने। और ये जो स्टील की स्लाइडिंग है, हाँ ये स्टील का इन्होंने दिया हुआ, ये जो स्लाइडिंग है कंफर्टेबल के लिए आपके हेड पे जो है वो कंप्लीट आ जाए तो वो है ये स्टील का दिया हुआ है। और यहाँ पर मूवेबल कप भी दिए हुए हैं। ओके, तो वायर क्वालिटी की बात करूँ तो वायर क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी दी हुई है। वायर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है दोस्तों, ख़राब होने वाली वायर क्वालिटी नहीं है। वायर क्वालिटी के हिसाब से ये काफ़ी अच्छी दी है इन्होंने वायर क्वालिटी। और इसके जो जॉइंट है, जॉइंट मैं आपको दिखा देता हूँ। जॉइंट दोस्तों, जॉइंट भी काफ़ी अच्छे दिए हुए हैं इन्होंने। ये देखिए यहाँ, ये काफ़ी अच्छे जॉइंट दिए हुए, ये टूटने वाले जॉइंट नहीं है। तो ये वायर के अंदर ही इन्होंने ये यहाँ पर जो वॉल्यूम अप डाउन का दिया हुआ, ठीक है, व्हील है ये। और ये माइक्रोफोन का दिया हुआ, अगर तो आपने यूज़ करना है तो ठीक है, नहीं तो ऑफ़ कर दे माइक्रोफोन को इस तरह करके। तो चलिए फिर इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो मैं आपको चेक करके बताता हूँ इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो कैसी मिल रही है। ओके दोस्तों, तो इसको मैंने कनेक्ट कर लिया अपने मोबाइल के साथ। तो अगर तो इसे हम पहनते हैं तो कुछ इस टाइप से नज़र आता है, ये आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और चलिए फिर इसके जो साउंड टेस्ट है वो करते हैं।
दोस्तों तो इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी, सॉफ्ट सी है, कानों में दर्द करने वाली नहीं है। एयर में जाके जो लगता है ना साउंड स्टार्ट वाला, ठीक है, वो लगता नहीं है इसमें, ठीक है, सॉफ्ट सी है, काफ़ी अच्छी है। और इसकी बेस क्वालिटी की बात कर लें तो बेस क्वालिटी ना ही काफ़ी ज़्यादा है ना ही बहुत कम है, यह है कि बेस क्वालिटी मिल रही है, अच्छी मिल रही है। मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा और सॉफ्ट सा लगा है, ठीक है, और बेस क्वालिटी भी मुझे सही मिल रही है इसमें। तो चलिए फिर इसकी जो माइक टेस्टिंग है वो कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। ओके दोस्तों, जो अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वो इस माइक के साथ कर रहा हूँ, ठीक है, ये जो हेडफोन का माइक है वो इसके साथ रिकॉर्डिंग मैं अभी कर रहा हूँ। जो इसकी फ़ाइल है वो मैं एडिट करके इसमें डाल दूँगा, ठीक है। तो आप लोग इसकी जो नॉइज़ कैंसिलेशन है, माइक की क्वालिटी है, वो आप लोग चेक कर सकते हैं इस क्लिप में, ठीक है। तो अभी जो रिकॉर्डिंग है वो सारी इसी माइक के साथ कर रहा हूँ। ओके दोस्तों, आपको ये कैसा लगा हेडफोन? अगर तो ये आप बाय करना चाहते हैं, इसकी जो प्राइस है वो मुझे कंफर्म नहीं पता है। आपकी स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा है आप उस पर कॉल करके इसकी हेडफोन की जो प्राइस है वो पूछ सकते हैं। अगर तो ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।